अरे मैं तो अपने जूस में तरबूज को डालूंगी। अरे मैं तो अपने जूस में सड़ा हुआ कटहल को डाल देता हूँ। अरे मैं तो अपने जूस में फ्रेश स्ट्रॉबेरी को डालूंगी। अरे मैं तो अपने जूस में सड़ा हुआ अचार को डाल देता हूँ। चलो मैं अपने जूस को मिक्स कर लेती हूँ। अरे वाह, मेरा जूस तो कितना फ्रेश लग रहा है। मैं अपने जूस को मिक्स करके देखता हूँ। अरे वाह, मेरा जूस भी मस्त लग रहा है। चलो मैं अपने जूस को पी के देखती हूँ। अरे वाह, मेरा जूस तो कितना टेस्टी लग रहा है पीने में। अब चलो मैं अपने जूस को पी के देखता हूँ। अरे बाप रे बाप, ये कितना गंदा लग रहा है। मुझे लगा तुम्हारे जूस से अच्छा ही होगा मेरा जूस।